24 न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और सबसे पहले हमारी न्यूज प्राप्त करें। चाहे बरसात अपना कितना भी रूप दिखा दे, पर बारिश पर आस्था भारी देखी जा सकती है। नवरात्रि माह में बरसात ने भक्तों को चिंता में खड़ा कर दिया है, पर बारिश के बाद भी माता मंदिरों में भक्तों की भारी संख्या देखी जा सकती है। आज नवरात्रि की नवमी है और सुबह से शाम तक मां कालिका मंदिर, तुलजा भवानी मंदिर, लालबाई फूलबाई माता मंदिर, चामुंडा माता मंदिरों सहित गरबा पंडालों में भक्तों की भारी भीड़ देखी गई है। वह गरबा सहित विभिन्न आयोजन प्रतिदिन होते हैं। आयोजन को देखते हुए प्रशासनिक व्यवस्था भरपूर है। तराना से कल्याण सिंह तोमर की रिपोर्ट।